ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ ವರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತುಹು. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. ಇವಾಗ ಫ್ರೆಶ್ ಕೇಸ್ ಬಂದಿದೆ. ಈ ಕೇಸ್ನಲ್ಲಿ ಇವರಿಗೆ ಡಿಸ್ಬಲ್ಜ್ ಇದೆ. ಸರ್ ರಿಪೋರ್ಟ್ ಇದೆ. ಡಿಸ್ಬಲ್ಜ್ और कब से है सर आपको ये डिस्बल्ज? 2 साल ये सिर्फ एमआरआई है यहाँ तक था। अभी 2 साल में ये नेक का कब से शुरू हुआ है सर आपको? नहीं 4 days निकाल दो सर। देखिए अभी नेक में एंकोसोला लॉसिंग भी हो रहा है। जैसे कि नेक को जो है सामने को पुश कर रही है, जो रीड की एडी है स्टिफ हो रही है। स्पाइनल कार्ड स्टिफ होने के बाद जो इन्हें नेक को सामने की तरफ पुश कर रहा है और ये पिछला हिस्सा ऊपर उठ रहा है। जैसे इधर आओ बताता हूँ मैं। देखिए ऐसे जो है ये अभी शुरू हो रहा है। पहले तो इधर था डिस्बल्ज इस रिपोर्ट में, अभी यहाँ से हो रहा है। देखो ये उठ रहा है हिस्सा, ये सामने को पुश कर रही है नेक, जैसे कि स्पाइनल कार्ड स्टिफ होने की वजह से। ओके, और ये भी बल्ज बन रहा है। देखो नेक नहीं उठ रहा, देखो। ओके, नेक इतना ही है। और फिर देखो ये जो घूम रहा है ये टोटली पूरा घूम नहीं रहा। जो नेक तो फ्लेक्सिबल होना, वो फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है स्पाइन में। स्पाइन पूरी स्टिफ होने की वजह से ये सब प्रॉब्लम है। अल्हम्दुलिल्लाह आप सिटिंग करेंगे, सिटिंग के बाद फिर दिखाएंगे। और देखो खड़े हो, उधर आओ, झुको। देखो इतना ही झुक सकते, पैर फोल्ड मत कीजिए, ऐसे ही झुको। देखो ये जो पोर्शन देखो इनका झुकने का स्टाइल, ये सब ऐसे नहीं झुक सकते। झुक देखो इधर से आओ, देखो ये कैसे आए, नहीं झुक रहे। ये जो पूरा है स्पाइनल कार्ड स्टिफ जाम हो गया है, जैसे एक तरह से सेट हो गया है वो, उसमें मूवमेंट नहीं ले रहा स्पाइन में। तो इस वजह से सारा प्रॉब्लम हो रहा है। देखो इनका पोस्चर देखो कैसे चेंज है। देखो ये जो उठ के है, ये जो है अंदर की तरफ जैसे उधर को झुक रही है, ये चीज स्पाइन झुक रही है उधर को। तो ये देखो ये पूरा शेप देखो इनका। और ये देखो नेक इधर आए, देखो बताता हूँ। नेक देखो कितना चेंजेस है। ये देखो ये हो गई लाइन, देखो ये इतना है, ये हो गई लाइन। देखो कौन सा बड़ा है, ये बड़ा है। राइट, ये नेक इधर के सेक्टर को खींच रहा है वो स्पाइन। तो ये पूरा नेक्स्ट अल्हम्दुलिल्लाह ये होने के बाद ट्रीटमेंट फिर से ये करेंगे इंशाल्लाह। जी लेट जाओ। देखो इनको लेटने से नेक जो है नीचे को लगती नहीं, जो फ्लेक्सिबल देखो, जैसे कितनी तकलीफ से सो रहे हैं ऐसे ही रखो सर। ऊपर ही रखो नेक, ऊपर ही रखो सर। देखो देखो ये जो पूरा है ये सीधी है आप इनकी नेक, क्योंकि ये छोड़ने से देखो उनको बहुत तकलीफ होती है। देखो ये गैप आ रही है, जैसे कि ये फ्लॉट जैसे नॉर्मल मसल्स होता है वैसे सो नहीं पाते। स्ट्रेट सो सर। तकलीफ हो रही है आपको, सो सकते हैं नहीं। देखो इतनी तकलीफ हो रही है इनको, ऐसे रिलैक्स रखेंगे सर तब उठाओ नेक, उठाओ। हाँ देखो सहारा लेके उठाते हैं, वैसे ही उठाओ सर। नहीं होता, नहीं होता। देखो इतनी तकलीफ हो रही है, ऐसे ही उठाओ सर। नहीं उठा सकते क्योंकि ये पूरी सेट हो गई है, जाम हो गई है। तो इसकी वजह से ये भी इंशाल्लाह वीडियो के बाद बताएंगे तो इनको कितना आराम मिलेगा। हाँ ब्रीथ ब्रीथ ब्रीथ
Breathe. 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 ढीला छोड़ो. ढीला छोड़ो. ढीला छोड़ो. ढीला छोड़ो. ढीला छोड़ो. उधर. देखो, टर्न होने में आपको पहले तकलीफ होती थी. अभी हुई क्या उतनी? स्ट्रेट करो. आपका फेस ही बता रहा है. ढीला छोड़ो. स्ट्रेट करो. फिर वो भी स्ट्रेट करो. तो ये छोड़ दो. ऐसे छोड़ दो. ढीला छोड़ो. स्ट्रेट छोड़ो. स्ट्रेट छोड़ो. छोड़ो. ढीला. ढीला नहीं छोड़ना. ढीला छोड़ो. बैठ. बैठ. उठ के. इधर ढीला. इधर छोड़ो. हाथ बंद करो. हाथ बंद करो. हाथ बंद करो. सांस लो. सांस लो. सांस लो. सांस लो. छोड़ दो. आप मेरे कंट्रोल में रहना. आपके में. ढीला छोड़ो. ढीला छोड़ो. नीचे करो. नीचे. हाँ ऐसे. ये नहीं होगा. ढीला छोड़ो. ढीला एकदम. फ्री फ्री. छोड़ दो. छोड़ने का. नीचे नीचे नीचे. फ्री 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 फ्री. ढीला छोड़ो. ढीला छोड़ो. ढीला छोड़ो. एक मिनट. ढीला छोड़ो.